आजमाए हुए नुस्खों में आपका स्वागत है। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये नुस्खा मैं अपने और अपने पूरे परिवार पर यूज़ करती हूँ, औरों को भी बताती हूँ। नुस्खा इस प्रकार है कि अगर किसी के गले में ख़ारिश हो रही हो और सूखी खांसी आ रही हो तो 2-3 लौंग को तवे पर भून लें। लौंग फूल वाले होने चाहिए। भूनने के बाद उनको कूट लें। उसका जो चूरन होगा उसमें से 1 चुटकी चूरन आप 1 चम्मच शहद में मिलाकर धीरे धीरे चाटें। फिंगर से जैसे चाटते हैं वैसे चाटें। जितना ज़्यादा टाइम लगा सकते हैं उतना देर तक चाटें। एक बार में ही आराम लगने लगेगा। अगर यूज़ करने के बाद फ़र्क लगे तो वीडियो शेयर भी ज़रूर करें। यकीन बनाए रखें।